तो सीन कुछ ऐसे हैं कि राइट नाउ वी आर हेयर एट कोयला कैफ़े। अभी हम नाश्ता करेंगे एंड देन हमारा प्लान है एक मोटो ब्लॉग का। एंड मैं अकेला नहीं हूँ, आई हैव माई फ्रेंड। अस्सलाम वालेकुम गाइस। सो वी विल गो, ही इज़ अ पिंडी बॉय, सो देखते हैं कैसा रहता है वो ब्लॉग। बारिश अल्लाह की रहमत होती है, पर कभी कभी ना गलत टाइम पे हो जाती है। सो बारिश के रुकते ही बिस्मिल्लाह पड़ी और जर्नी स्टार्ट। सबसे पहले सीधा फैसल मस्जिद पहुंचे, क्योंकि भैया नमाज बहुत ज़रूरी है। ये जनाब समझ रहे हैं मैं इनकी पिक्चर बना रहा हूँ। जो सुकून यहाँ पे है वो कहीं भी नहीं है। यकीन नहीं है? देख लें। दिस इज़ माई फेवरेट रोड ऑफ इस्लामाबाद। मैं डेली इसी रास्ते से कॉलेज जाया करता था। और वैसे भी इस्लामाबाद इज़ फेमस जस्ट बिकॉज ऑफ इट्स ब्यूटी। Susu is the most important part of any journey. इस रेस ने मुझे कछुए और खरगोश वाली रेस की याद दिला दी।
हाँ भाई, तो सीन कुछ ऐसे कि अभी हम मार्गला हिल्स पे हैं और ये जो जगह है ना, ये मैं दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे वो जो जहाज़ गिरा था, तो दिस इज़ द प्लेस, यहाँ ऊपर गिरा था और इसलिए यहाँ पे इसको स्पेशल बनाया गया। सो आज हम, एज आई टोल्ड यू, कि आज हम मोटो व्लॉग बना रहे हैं मार्गला हिल्स का। सो अभी तक तो ठीक है, आगे देखते हैं क्या होता है। स्टे विद अस। No, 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 no. मार्गला हिल्स पर राजा जी की फजूल हरकतें मुलाहिजा फरमाएं। ये देखें जी, ये अजीम हस्ती। सीन ऐसे ही नहीं बनते। ये सीन ऐसे ही नहीं बनते जी। इस अजीम हस्ती को आप खराज इधर बैठने के लिए इस बंदे ने कितनी मेहनत की है, ये आप देख सकते हैं। इस मेहनत को हम रायगां कभी नहीं जाने देंगे। बैठ गया। किसी ने सच ही कहा है, इंसान का भरोसा नहीं तो बाइक का भरोसा कैसे किया जा सकता है। दोनों किसी भी टाइम धोखा दे सकते हैं। और फाइनली हम हाईलैंड पहुंच गए।
ये आप किधर आए हुए हो और क्या कहते हो इस जगह के बारे में? हाँ जी इधरों बहुत मज़ा आ ਰਿਹਾ ਨੇ ਕਸਮ ਪਿੰਡੀ ਦੀ ਚੱਸ ਆ ਗਈ अच्छा जी। ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਤੇ ਹੋਣੀ ਹੈ ਸੇਵਰ ਫੂਡ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ओए होए ਉਹ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ओए ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਹੋਣੇ ਨਾ ਯੂ ਪਾਰਕ होए होए ਉਹਦਾ ਖਲਤੀਆ ਜਹਾਜ਼ ਸੋਰੀ ਜਹਾਜ਼ ਪਾਰਕ ओए होए। ਉਹ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਕਿ ਦੱਸਾਂ ਇਹਦਾ ਸ਼ਾਕਾ ਲਾਕਾ ਬੂਮ ਬੂਮ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹਨ अच्छा ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਧਰ ਆ राय जी मैं सुना एक मच्छर बारे ਮੱਛਰ ਬਾਵਾ ਜੀ ਪਿੰਡੀ ਚ ਬੂ ਨੇ अच्छा ਤੇ एक ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ वो जड़ा टेंच वाला जो ਟੈਂਚ ਵਾਲਾ ਮੱਛਰ ਬਾਵਾ ਜੀ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਕੁੱਤੇ ਬਿੱਲੇ ਕੋਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭੇਗਾ ਉਹ ਮੱਛਰ अच्छा ਉਹ ਮੱਛਰ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਜਾਵਾਂ 'ਚ ਪਾਇਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਹੌਲ ਗਰਮ ਹੋਣਾ ਹੈ अच्छा अच्छा ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਖਾ ਲਿੱਤਾ ਹੈ ਢਿੱਡ ਮੇਰਾ ਨਿਕਲਿਆ ਨੇ ਬਾਹਰ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਇਸ ਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਕਮੀਜ਼ਾਂ राय जी कोई बाइसेप दिखाओ, ਬਾਈ ਸਾਹਿਬ ਫਿਲਹਾਲ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨੇ ਕੁਝ ਹੀ चेस्ट दिखाओ। ਕੈਸ ਬਾਵਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਨੇ अच्छा जी ਬਸ ਇਹ ਮਾਹੌਲ ਹੈ चलो पिंडी वाले ने सलाम करो। ਚੰਗਾ ਫਿਰ ਰੱਬ ਰਾਖਾਂ ਦੁਆਵਾਂ ਚ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਇਧਰੋਂ ਸ਼ੇਖ ਰਸ਼ੀਦ ਨੇ ਲਾਲ ਵਿਲੇਜ ਕਰਜ਼ਾ ਨੇ ਚਾਹ ਪਲਾਜ਼ਾ ਨੇ ਖੁੱਲੀ ਤੇ ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਸਾ ਨੇ